We'll start again. We are starting with chapter nutrition in animals, second chapter. And we know that the plants can prepare their own food, but animals cannot prepare their own food. Animals get their food from plants, either directly or indirectly. That means we are eating, either we are getting plant products like wheat, rice, etc., or we are eating animals which eat plants like maybe chicken or fish or मटन और एनीथिंग ऑफ दैट सॉर्ट ऑफ फूड. ये वो एनिमल्स हैं जो कि प्लांट्स खाते हैं. और थर्ड थिंग व्हाट वी आर टेकिंग इन फूड, थर्ड टाइप ऑफ फूड इज मिल्क, एग. ये जो प्रोडक्ट्स हैं हमें प्लांट्स से नहीं मिलते, हमें एनिमल्स से मिलते हैं. सो वी आर ईटिंग अ वैरायटी ऑफ फूड एंड यू मस्ट रिमेम्बर जो एनिमल्स होते हैं, देयर आर सम एनिमल्स व्हिच ईट बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स. एंड यू मस्ट रिमेम्बर ऑल्सो एंड यू कैन रिकॉल ऑल्सो दैट फूड what we eat is required for growth and repair and functioning of the body. So animal nutrition jo hoti hai, it includes nutrient requirement, mode of intake of food and its utilization in our body. All right. So all these things are included in animal nutrition. We know that the food we take, we are going to discuss in this particular chapter, nutrition in case of human beings and amoeba. ठीक है. एंड देन वी विल डिस्कस अबाउट हर्बीवोर लाइक काउज ऑल्सो, उनके बारे में भी हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे. लेकिन ज्यादा डिटेल में हम पढ़ेंगे अबाउट ह्यूमन बींग्स, हम अपना ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम पूरा का पूरा पढ़ेंगे. ठीक है. तो यू मस्ट रिमेम्बर ये जो डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ फूड है, these are complex substances like carbohydrates, proteins, fats. ये सारे के सारे बहुत complex substances हैं और complex substances को हमारी body as such use नहीं कर सकती है. Nutrient requirement में क्या क्या आ गया, carbohydrates, fats, proteins, ये सारे के सारे जो nutrients required है to the animal body for their proper growth and development. Mode of intake is how do the animals take in food, and its utilization means how they are being treated in the body to obtain maximum energy from them. तो यहाँ पर जब हम बात कर रहे हैं nutrients की, like carbohydrates, proteins, fats, ये जो सारे के सारे complex substances हैं, हमारी body इनको as such use नहीं कर सकती है और इसीलिए इनको break down करना जरूरी है. अगर हम इनके इनका break down होता है into simpler substances, तो ये जो process है of breaking down of complex components of food into simpler substances is called as digestion. तो इस चैप्टर में हमने डाइजेशन का सारा प्रोसेस पढ़ना है. सो द प्रोसेस ऑफ ब्रेकिंग डाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स फूड, ठीक है, द ब्रेकिंग डाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स कॉम्पोनेंट्स ऑफ फूड इंटू सिंपलर सब्सटेंसेस इज कॉल्ड एज डाइजेशन. Okay, you must remember the intake mode of taking in food into the body by various organisms, जैसे कि bees हो गए, hummingbirds हो गए. ये अपना जो flower में अगर आपने देखा होगा, तो ये they sit on the flower and they take in the nectar, ठीक है, of the plants. जैसे human babies हैं या कोई और dog के puppies हैं या kittens हैं, ये जो होते हैं, and many other animals, they feed upon their mother's milk, they suck mother's milk and then they grow up. स्नेक जो होते हैं, बड़े बड़े स्नेक्स होते हैं, जैसे पाइथन हो गया, ये पूरे के पूरे एनिमल को ही एक साथ स्वालो कर जाते हैं. ठीक है. देर आर सर्टन एक्वाटिक एनिमल्स जैसे कि टाइनी फूड, वो क्या करते हैं, जो फूड पार्टिकल्स एंड वॉटर बॉडी में जहां पर भी वो है उसके ऊपर फीड करते हैं, राइट. सो दे फीड अपॉन दैट. So in your book on page number, please open your books on page number 11, there is an activity 2.1 which is showing a table, jahan par ki aapko ye animals diye hue hain, there is kind of food you have to write down, what kind of food they take and what is the mode of feeding, aur unhone aapki help ke liye डिफरेंट टर्म्स दिए हैं जो आपने इसमें यूज करने हैं, जैसे कि स्क्रेपिंग, चूइंग, साइफनिंग, कैप्चरिंग फूड, स्वालोइंग, स्पॉन्जिंग, सकिंग, ये सब आपने यूज करने हैं. तो आप ये दिस विल, यू विल डू इट एज एन होमवर्क. ऑलराइट.
and we'll discuss this table tomorrow. All right. Now coming to how do starfish, there is a box, blue box given in your book on page number 12, a blue box as to how feeding in starfish occurs. So hum pehle boat dekh, I have a small video for you to watch, and then we'll discuss how does the feeding in starfish occurs. You will watch here, this is a starfish, the food particle is kept over here. जो स्टारफिश होती है वो एनिमल्स, क्योंकि इट इज इन वॉटर, तो ये हार्ड शेल्स वाले एनिमल्स को कंज्यूम करती है, जैसे कि ऑयस्टर्स हो गए, जो कि इनकी शेल कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती है. इसकी ना बॉडी में ये देखिए, ये यू कैन सी देयर आर ट्यूब लाइक फीट, ये बहुत सारे, जैसे ही फूड पार्टिकल उसके पास आता है तो ये बहुत सारे ट्यूब लाइक फीट जो है दे स्टार्ट कमिंग आउट फ्रॉम ऑल इट्स आर्म्स. ये जो आर्म्स है स्टारफिश की, आपने जानते हैं स्टारफिश की बहुत सारी आर्म्स होती हैं, इसमें से ये छोटी छोटी सी ट्यूब फीट बाहर आने लगती है. ये देखिए, ये इसका माउथ है, दिस इज द माउथ. तो वो फूड जो वहां रखा हुआ है, इट इज वेरी यूनिक दैट स्टारफिश जो होता है ना, इसकी जो अपना जो स्टमक होता है उसके माउथ से पॉप आउट करता है, एंड देन इट ईट्स द सॉफ्ट एनिमल इन साइड द शेल, एंड द स्टमक गोज बैक इन साइड द इन टू द बॉडी. And the food is slowly digested. You can see, ये बहुत सारी star, बहुत सारी tube feet है उसकी. ये देखिए, this is the place from where it is mouth से उसका pop out हुआ, and then it has gone inside. ये देखिए, ये body जो है ना, ये अपनी body ऐसे arch कर लेता है, umbrella like. जो बहुत सारे animals it eats, तो उन animals में हार्ड शेल वाले बहुत सारे एनिमल्स होते हैं. जो शेल होती है ना, वो एक स्पेशल केमिकल कंपाउंड जिसका कि नाम है कैल्शियम कार्बोनेट, उससे बनी होती है. और ये जो कैल्शियम कार्बोनेट होती है उसके अंदर वो एनिमल होता है, सॉफ्ट बॉडीड एनिमल, वो उसके लिए प्रोटेक्शन की तरह वर्क करती है. तो ये जो स्टारफिश होती है ना, ये जैसे ही वो एनिमल्स आते हैं तो वो उसके ऊपर कवर कर लेती है उसकी बॉडी को, और अपनी बॉडी को ऐसे अम्ब्रेला लाइक कर लेती है. ये देखिए, ऐसे अम्ब्रेला लाइक बॉडी करके ये आर्म ऐसे कवर कर लेगी पूरा, यहाँ पर एनिमल होगा एंड इसके अंदर फिर सारा एक्शन होगा. एक्शन में क्या होता है कि ये जो, ये देखिए, अपनी बॉडी को ऐसे अम्ब्रेला शेप में कर लेगा, एंड देन क्या होता है कि ये अपनी बॉडी को ऐसे अम्ब्रेला शेप में कर, और यू कैन वॉच इट, ठीक है. और उसके बाद में व्हाट इट डज इज कि ये ओपन करता है अपने माउथ को, इसके जो ट्यूब लाइक फीट होते हैं वो जो होते हैं वो सारे के सारे कैल्शियम जो कार्बोनेट शेल है उसको रिमूव कर देते हैं. और रिमूव करने के बाद क्या होता है, जो उसके अंदर से सॉफ्ट बॉडीड एनिमल होता है ना, तो स्टारफिश का अपना जो स्टमक होता है, फ्रॉम इट माउथ इट पॉप्स आउट, इट टेक्स अवे द फूड, सॉफ्ट बॉडीड एनिमल, एंड देन इट इज पुट इनसाइड, एंड देन डाइजेशन अकर्स. तो बड़ा ही यूनिक वे है स्टारफिश का, एंड दैट इज व्हाई स्टारफिश की जो फीडिंग पैटर्न है वो हमने इस चैप्टर में डिस्कस किया हुआ है. यू कैन लर्न मोर अबाउट इट इन योर हायर क्लासेस. We'll be studying about digestion in humans. Humans में digestion कैसे होती है? जो first thing you must remember कि जो human beings हैं, we take in our food through mouth, right? We take in our food through mouth. The method of nutrition जो होती है practiced by majority of animals, उसको हम कहते हैं holozoic nutrition. Holozoic nutrition का मतलब है कि मोस्ट ऑफ द एनिमल्स टेक इन सॉलिड फूड, सॉलिड फूड. तो वो जो मेथड है जहां पर कि द टाइप ऑफ न्यूट्रिशन इन विच एनिमल्स टेक इन सॉलिड फूड, उसको हम कहते हैं होलोजोइक न्यूट्रिशन. देर आर फाइव स्टेप्स, हम लोग आज सिर्फ ब्रीफ में डिस्कस करेंगे. देर आर फाइव स्टेप्स इन द प्रोसेस ऑफ होलोजोइक न्यूट्रिशन इन एनिमल्स. दे आर इंजेशन, फर्स्ट स्टेप इज इंजेशन, दैट इज टेकिंग इन ऑफ फूड, followed by the second step which is digestion. The next one after this is absorption. Then comes the assimilation. And the last step
egestion. ठीक है, तो इन फाइव हेडिंग्स में हमने जो है वो पढ़ना है. दीज आर द स्टेप्स वी हैव टू डिस्कस इन दिस होल चैप्टर इन डिटेल इन केस ऑफ ह्यूमन बीइंग्स. ह्यूमन बीइंग्स के केस में हमने ये सारे के सारे जो है वो स्टेप्स हमने डिस्कस करने हैं. ये देखिए बेटा, दिस इज द ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम.